मैला हो चुका है ये फ्रिज। तो इसको आज हम वॉश करेंगे और वॉश करके इसको हम अच्छा से रिपेयर करेंगे। अब इसको सो गाइस आज हम फ्रिज को बनाने वाले हैं। आप लोगों को वीडियो का स्टार्टिंग में देख के तो समझ में आ ही गया होगा कि आज हम क्या करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आज हमारे सामने एक जो पुराना फ्रिज है आया है और उसको हम रिपेयर करने वाले, रिपेयर नहीं न्यू कंप्रेसर लगाने वाले हैं। तो ये फ्रिज है हमारा सामने और इसका में कंप्रेसर लगेगा तो ये चंगा हो जाएगा। और अंदर का हालात दिखा दूँ तो मैं ये फ्रिज का आपका कैसा हालात है आप देख सकते हो। ये फ्रिज में पूरा मतलब आप यहाँ पर जो है डस्ट हो चुका है, मैला हो चुका है ये फ्रिज। तो इसको आज हम वॉश करेंगे और वॉश करके इसको हम अच्छा से रिपेयर करेंगे। इसको हम मतलब कस्टमर ला के दिए हैं तो उसको आज हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर कंप्रेसर है और हम कंप्रेसर को चेंज करेंगे। आप लोगों को पूरा लास्ट तक वीडियो देखना है ताकि आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ जाए। तो चलिए जल्दी से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो है कंप्रेसर हो चुका है डेड, ये वाला फ्रिज का जो है कंप्रेसर हो चुका है डेड। और अब हम क्या करने वाले हैं, इस कंप्रेसर को निकालेंगे और न्यू कंप्रेसर बैठाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए और इस कंप्रेसर को अभी हम कैसे चेंज करते हैं उसको आप देखते जाइए। और इस फ्रिज को मैं सक्सेसफुल कैसे करता हूँ उसको आपको देखना है, पूरा लास्ट तक वीडियो को देख। गेन जो कि अभी हम इसका में लगाएंगे और इसको यहाँ से हीट दिखा के इसको वेल्डिंग को निकालना पड़ेगा। ये अगर कंप्रेसर को निकाले तो सबसे पहले आपको इसको याद रखना है कि ये जो है पाइप जो आपका जो डिस्चार्ज पाइप है इसको जो है काट लेना है ताकि गैस इस समय बिल्कुल भी ना रहे और ये गैस सब निकल जाए। देख सकते हो तो इसका प्रेशर से पूरा गैस निकल गया। तो अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर वेल्डिंग मारना मतलब इसका जो है हीट दिखा के खोलना चालू करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम इसको जो है इसका हुक निकाल लेते हैं। हुक निकाल के फिर इसको जो है ऐसी ये जो आपका कंप्रेसर है इसको उठा के निकालेंगे यहाँ से। लेकिन आगे से हाँ ये तो निकल गया है। तो ये बहुत ही काफ़ी जाम था, इसका लेके जो है कंप्रेसर ये मतलब बहुत ही मुश्किल से निकला है। तो अब आपको देखना है इस कंप्रेसर, ये जो है पुराना कंप्रेसर था और ये कंप्रेसर था इस फ्रिज का। तो अब इस कंप्रेसर को हम हटाते हैं और यहाँ अच्छा से क्लियर करते हैं, साफ़ कर लेते हैं। फिर उसके बाद हम नया कंप्रेसर बैठाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक वीडियो को देखिए, आप लोग को बहुत कुछ नॉलेज मिलने वाला है। जैसा कि देख सकते हो यहाँ से हम कंप्रेसर हटा चुके हैं और अब हम यहाँ पे नया कंप्रेसर बैठाने जा रहे हैं और इसको हम अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे नया कंप्रेसर बैठाएंगे। तो फ्रेंड्स आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर ही हमने कंप्रेसर को फिट कर दिया है। और जैसे जैसे हमने इसको खोला था, जैसे कि इसका कंडेंसर पाइप हो गया, सक्शन पाइप हो गया, तो वैसे वैसे हमें इसे लगा देना है। तो चलिए जल्दी से हम इसको लगा लेते हैं, फिर आपको आगे का दिखाते हैं। अभी हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका पुराना जो है फ़िल्टर, पुराना वाला फ़िल्टर को निकाल लेंगे और नया फ़िल्टर लगाएंगे। उसका बाद जो है फ्लशिंग मारेंगे। तो चलिए जल्दी से हम फ़िल्टर को निकाल लेते हैं, फिर उसका बाद आपको आगे का दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स फ़िल्टर जो है हमने निकाल लिया है और अभी इसको कैसे लगाना है, यहाँ पे जगह नहीं हो रहा था तो हमें जो है इसका में एक्स्ट्रा पाइप देना पड़ेगा और उसका बाद जाके लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसको जो है अपना बालू पेपर जो होता है उससे घस के इसको अभी अच्छा से फ्रेश कर लिए है और पाइप लगाएंगे यहाँ पर ही।
तो फ्रेंड्स अभी इस पाइप को जो है हम लोग जो है वेल्डिंग मार लेंगे, फिर उसका बाद जो है इसका में फ़िल्टर लगेगा। तो सबसे पहले इसको वेल्डिंग मार लेते हैं। अभी और भी काम है जो वहाँ पे बाकी रह गया है, तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए लास्ट तक, तो आप लोगों को बहुत कुछ समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, इसका जो वेल्डिंग है पाइप में वेल्डिंग मरा चुका है। और अब हम इसका में पहले तो फ़िल्टर नहीं लगाएंगे, क्योंकि अभी इसका में कंडेंसर वाला पाइप जो है उसको लगाना है। तो सबसे पहले उसको वेल्डिंग मार लेते हैं। तो गाइस इसका जो है कंडेंसर वाला पाइप जो है वेल्डिंग मरा चुका है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, अब हम इसको है फ़िल्टर लगाना चालू करेंगे। तो अभी जो है हम इस पाइप को काट लेते हैं, फिर उसके बाद हम इसका में जो है फ़िल्टर लगाएंगे। तो गैस ये पाइप जो है कट चुका है। अभी हम इसका में फ़िल्टर लगाना चालू करेंगे, तो देखते जाइए आगे। तो गैस फ़िल्टर लगाने से पहले जो है हम इसको फ्लशिंग मार लेंगे, ताकि इसका अंदर में कोई भी नॉइज़ वगैरह या तो फिर कचरा कुछ भी ना रहे, और या तो फिर ऑयल कुछ भी ना रहे। तो इसको सबसे पहले फ्लशिंग मार के क्लियर कर लेते हैं, फिर इसका बाद जो है इसका मैं फ़िल्टर लगाएंगे, फ़िल्टर को वेल्डिंग मारेंगे। तो गैस हमने फ्लशिंग मार लिया है, इसका कंप्लीट हो गया। अब हम फ़िल्टर लगाएंगे इसका में। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप ये फ़िल्टर देख सकते हो, ऐसा कुछ फ़िल्टर होता है। इसको हमें ये थोड़ा बड़ा वाला फ़िल्टर है, क्योंकि ये अच्छा काम करेगा डबल डोर के लिए। ये फ़िल्टर एक नंबर रहता है, तो इसको यूज करिए, आप लोगों को भी बेटर रहेगा। तो हम जल्दी से फ़िल्टर को लगा लेते हैं, फिर उसके बाद आपको आगे दिखाते हैं। तो जैसा कि आप सब देख सकते हो, यहाँ पर फ़िल्टर लग चुका है। और अब हम इसे जो हमारा सक्शन पाइप होता है उसको फ्लशिंग मार के उसका जो है कूलिंग कोयल क्लियर कर लेना है। फिर कूलिंग कोयल क्लियर करने के बाद आपको आगे दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स कूलिंग कोयल जो है हमारा क्लियर हो चुका है, सक्शन पाइप को फ्लशिंग मार दिया है अपने। अब हम इसे वेल्डिंग मारेंगे, और वेल्डिंग मार के इसको जो है यहाँ साइड में चार्जिंग निपल लगाना है। तो सब जल्दी से इसको वेल्डिंग मार लेते हैं, और फिर आपको आगे दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो वेल्डिंग हो चुका है कंप्लीट। अब हम यहाँ पे चार्जिंग निपल लगाएंगे, तो जल्दी से इसको चार्जिंग निपल भी लगा लेते हैं, फिर आपको और आगे दिखाते हैं। अब जैसा कि देख सकते हो, यहाँ पे चार्जिंग निपल लगना हो चुका है चालू, और इसको वेल्डिंग मार लेते हैं। फिर हमें यहाँ पे क्या करना होगा, अभी वैक्यूम करना काम बाकी है, तो देखते जाइए। और भी अभी बहुत कुछ काम है, तो देखते जाइए। इसको पूरा कंप्लीट देखिएगा तो बहुत कुछ समझ में आएगा आप लोगों को। तो फ्रेंड्स आप जैसे कि देख सकते हो, यहाँ पे चार्जिंग निपल लग चुका है, और
अब हम यहाँ पर वैक्यूम करना चालू करेंगे, जो कि ये वैक्यूम पंप आएगा। तो अभी हम इसको वैक्यूम कर लेते हैं, कम से कम 15 से 20 मिनट तक इसको वैक्यूम करने के लिए छोड़ेंगे। मेरा ख्याल से तो आधा घंटा भी छोड़ दे तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो आधा घंटा तक हम इसको वैक्यूम करने के लिए छोड़ेंगे। फिर वैक्यूम कंप्लीट होगा तो इसका में हम गैस चार्जिंग करेंगे। तो चलिए जल्दी से इसको वैक्यूम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे का आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो वैक्यूम हो चुका है कंप्लीट। अब हम यहाँ पर गैस डालने का प्रोसेसिंग चालू करेंगे। तो देखते जाइए हम गैस कैसे डालते हैं। और अभी सबसे पहले तो इसका वैक्यूम जो हुआ है उसको लॉक कर लेंगे और फिर जाके वैक्यूम पंप से अपना चार्जिंग पाइप को खोल लेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम जो है गैस धीरे धीरे इसका में चार्ज करना चालू कर दिए है। और इसका में जो गैस डला रहा है उस गैस का नाम है 134A। तो ये वाला जो गैस है हमारा ये फ्रिज में डलाता है। ज़्यादातर फ्रिज में रेफ्रिजरेटर में जो यूज होता है गैस वो 134A ही यूज होता है। तो अब जो है हमारा गैस इसका में डल चुका है और हम इसको डाल दिए। और अब हम फ्रिज को ऑन करके देखते हैं कि इसका फ्रिज तो ऑन ही है। और इसको हम देखते हैं अंदर का कूलिंग कैसे आ रहा है और इसका अंदर का काम देखते हैं, हमारा काम जो हुआ है सक्सेस हुआ है कि नहीं हुआ है। और हाँ, आप अगर गेज मीटर में भी हम देखेंगे तो इसका जो है गैस है पूरा परफेक्ट जो है हमारा मीटर में 10% पूरा ठीक चला गया है। जो गैस जो है 10 में रहता है तो वो ठीक बता रहा है। तो अब हम फ्रिज को अंदर देख लेते हैं कि उसका कूलिंग कैसा आ रहा है और बाहर में इसका सक्शन पाइप जो है लगा हुआ है हीटिंग कैसा है। हीटिंग तो अच्छा ही हो रहा है, बाहर में हीट ठीक हो रहा है। अब अंदर का देखते कि कूलिंग कैसा आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये फ्रिज जो है आप जैसे कि देख सकते हो इसका में कूलिंग वूलिंग सब कुछ ठीक हो रहा है और ये वाला फ्रिज रेडी हो चुका है। तो आप लोगों को अगर ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग हमें लाइक करिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इंडियन टेक्निकल चैनल। और हम अगले वीडियो में मिलते हैं, आप लोगों को कुछ अलग नया लेके आते हैं।